हेलो दोस्तों, एसके इलेक्ट्रॉनिक्स में आपका स्वागत है। तो दोस्तों कैसे हो आप? आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। तो दोस्तों देखिए, मेरे सामने यार जो टेबल फ़ैन होता है छोटे वाला, उसकी ये मोटर रखी है और ये काफ़ी ज़्यादा आवाज़ कर रही है। आप देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा घड़घड़ाहट की आवाज़ आ रही है इसमें। तो इसको हम रिपेयर करेंगे दोस्तों। तो मैं एक बार बंद करके फिर से चला के दिखा देता हूँ आपको। तो इसमें समस्या आ रही है, ये बहुत सारी किट आई थी सेम समस्या की। तो पहले मैं इसकी वीडियो बना दूँ, मैं आपको बताऊंगा इसमें करना क्या है क्या नहीं करना। तो मैंने आपको चला के दिखा दिया दोस्तों अगर मेरे चैनल पर आप नए हो तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर सकते हो। आपने कर रखा है तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि हर एक वीडियो रोज़ मिलती है इलेक्ट्रॉनिक से रिलेटेड और इलेक्ट्रिकल से रिलेटेड। आपको बहुत अच्छी अच्छी वीडियो मिलती रहेंगी इस चैनल पर। तो साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना। आपने कर रखा है तो बहुत अच्छी बात है। तो दोस्तों हम इसको अब ठीक करेंगे। दोस्तों आपके मन में एक सवाल उठ रहा होगा यहाँ पे कि आप इसके दोनों बुश चेंज कर दो, सापट चेंज कर दो, हो जाएगा ठीक। पर ऐसा कुछ नहीं है, उसमें आप ज़्यादा खर्चा हो जाता है, आपको बुश भी बदलना पड़ता है, सापट भी। और जब आप सापट बदलते हो तो उसमें बैलेंस अलग हो जाता है रूटर का। तो हम इसमें करना क्या है, सिर्फ हम इसमें 10 रुपये के खर्चे में ही इसको रिपेयर कर सकते हैं और अपने आप भी कर सकते हैं। दोस्तों इसे कैसे करना है प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखना, तभी अच्छे समझ में आएगा, वरना समझ में नहीं आने वाला। तो जितने भी हम इसके पेच लगे हुए होते हैं पेच खोल लेते हैं दोस्तों लॉकडाउन चल रहा है इसलिए वजह से मार्केट में कुछ भी सामान नहीं मिल पा रहा मुझे। तो इसमें ऐसे करना है परमानेंट बढ़िया भी हो जाए और ये चले भी काफ़ी समय तक। तो इसको खोल लेते हैं। यहाँ फ़िलहाल 2 ही पेच लगे हुए हैं इसमें। तो ये टेबल फ़ैन में लगती है, छोटे कूलर में भी लगती है और आपके ये ज़्यादातर एडजस्ट फ़ैन में देखने को मिलती है। ये किट बहुत आम हो रही है, बहुत ज़्यादा चलती है ये वाली किट, मतलब बहुत ज़्यादा यूज़ होती हैं आजकल की। तो इसको हमें रिपेयर करना है। सबसे पहले आप पीछे का बुश चेक करना है। तो बुश से पीछे का बुश और सावट चेक करने का तरीका यही है, आप उसमें डाल के देखें, से हिला के देखें, ढीला तो नहीं है ज़्यादा। तो देख रहे हैं हमें यहाँ फ्रंट वाले में बहुत ज़्यादा गैप दिखाई दे रहा है। देखिए आपको भी देख सकते हैं यहाँ खुद ही। तो देख ले कितना गैप दिखाई दे रहा है। अगर ये इसमें फिक्स आ रहा है और थोड़ा बहुत तो 19-20 है तो वो तो चल जाएगा। अगर इसमें ज़्यादा ही है इतना तो ये बिल्कुल भी नहीं चलेगा। इसका आवाज़ का कारण दोस्तों यही बनता है। आप क्या करोगे, इसमें सापट भी बदल दोगे, बुश भी बदल दोगे, पर ऐसा नहीं करना आपको। सिर्फ हमें फ्रंट वाले के यहाँ पे सिर्फ बुश बदलना है। इसमें कैसे बदलना है तो मैं चलो आपको दिखाता हूँ बदल के। तो दोस्तों इसे नीचे ले आता हूँ मैं बिल्कुल ज़मीन पे, और एक हमें लोहे की वो ले लेंगे कटिंग, जो मैंने बना रखी है। यहाँ पे देखिए गाटर की कटिंग बना रखी है। तो हर सीज़न पे मैं इस चीज़ पे काम करता हूँ। हमने करना क्या है, ये आगे वाला बुश चेंज कर देना है। ये बुश कट चुका है। आपकी सापट कभी भी नहीं कटती इसमें, मैंने देखा है ज़्यादातर कभी भी नहीं कटती, और फिर भी लोग सापट भी बदल देते हैं, बुश भी बदल देते हैं। और बुश भी इनमें से दोनों में से सिर्फ एक ही ख़राब होता है, हमेशा ये चीज़ ध्यान रखना। चेक करने का तरीका मैंने बता दिया है आपको कैसे चेक करना है, कि जोन से बिल्कुल लूज आए वो आपको बुश चेंज कर देना। इस तरह से आप एक पीच केल लेके या फिर आप कोई भी छेनी ले सकते हो बारीक वाली। वो मेरी खो चुकी है, वो मैं बनाऊंगा दोबारा। लॉकडाउन खुलते ही मैं ले आऊँगा, बनी बनाई आती है यहाँ पे। तो आप या इस तरह की कील ले सकते हैं जिसको पतासे वाली कील बोलते हैं। इस तरह से आप नीचे एक पेच रख लें। ये हमारी रिपट लगी होती हैं 4 इसमें, तो इनको हमें चारों को बाहर निकलना है दोस्तों। जैसे एक निकल चुकी है आप देख सकते हो ये, तो इसे फेंक देंगे। अब ये वेस्ट है, कबाड़ा है। इस तरह से ऐसे में 1 बाय 1 करके चारों को निकालना है। आप याद रखें जहाँ पर रिपट है आप उसी के ऊपर ही एक कील रखें और उस पर 2 से 3 चोट मार दें कैडी कैडी सी, वो अपने आप बाहर निकल जाएगी। जैसे मैं कर रहा हूँ सेम प्रोसेसर आपको भी ऐसे ही करना है। दोस्तों मैं इसका बुश का आपको नंबर भी बताऊंगा, क्या नंबर डलता है इसमें और क्या है साइज है इसका। तो इसलिए कहता हूँ मैं वीडियो को लास्ट तक देखा करो। कुछ पे डालने आते होंगे वो डाल के इसको वीडियो को स्किप करके चला जाएगा, वो गलत है। क्योंकि मैं एक अच्छी अच्छी इन्फॉर्मेशन देता हूँ हर 1 मिनट में आपको, मतलब हर एक वीडियो में थोड़ी थोड़ी देर में। तो दोस्तों हमने यहाँ पे से रिपट निकाल ली हैं। ये जो रिपट होती हैं दोस्तों ये एल्युमिनियम की होती हैं, हार्ड सिल्वर की। तो ये होती हैं हमारी नॉर्मली, जैसे कि हमारा फ्लैक्चुएट भी अगर मतलब इसमें थोड़ा घुमाए फिराए भी तो ये हो जाए सेट, टूटे ना। तो इस तरह से देखिए दोस्तों हमने चारों रिपट्टियाँ बाहर निकाल दी हैं। उसके बाद देख सकते हैं इसकी कैप है ऊपर जो है बिल्कुल सफ़ा है। अगर सफ़ा ना हो तो आप क्लीन कर लेना है कपड़े से, पर ये सफ़ा है। तो ये इसका स्प्रिंग रोलर होता है, स्प्रिंग इसमें नहीं लगाया गया पर ये स्प्रिंग रोलर ही कहलाता है। तो ये कॉटन से हमारा बुश ढका हुआ होता है। तो पहले मैं इस कॉटन से बुश को इसको सफ़ा करके आपको इसका नंबर दिखाता हूँ क्या है। आपको इसमें सेम नंबर डालना है, जो इसमें नंबर है वही सेम नंबर डालना है। ये जो हमारे बुश होते हैं ये हमारे पीतल के होते हैं, किसी किसी में तांबे के भी होते हैं। तो दोस्तों ये हमारा पीतल का है। तो मैं इसे एक बार नंबर दिखा देता हूँ आपको, कैमरा फोकस करता हूँ। तो 034 ये 34 नंबर का हमारा बुश है।
तो आप इसी को यही कह के लाए कि हमें 34 नंबर का बुश दे दो। आप ये ना कहें कि सर उसकी किट का बुश दे दो उसे, तो आपको नहीं देगा। तो इस तक देख सकते हैं ये रूटर में जहाँ पे हमारा यहाँ लगी हुई है रोड, तो इसमें बहुत ढीली आ रही है। तो ये साफट में बहुत ढीली आ रही है। ये है हमारा नया, ये भी हमारा 034 का है, ये हमारा बिल्कुल नया है। तो हम अगर इसको लगा के देखें तो देखिए कितना टाइट आ रहा है, मतलब इसमें बिल्कुल फिक्स आ रहा है, बिल्कुल एकदम सेट आ रहा है, जैसे जैसे आता है बिल्कुल सेट। तो ये हमारा नया है, हम अब इसको लगाएंगे इसमें। तो करना क्या है, इस कॉटन के बीच में आपको फंसा देना है। ये ओरिजिनल कॉटन होती है, ये भी आपको थोड़ी इसे भी वो करना होता है नरम। कैसे, इसमें थोड़ा सा आप काला तेल गेर दें, जो भी मोवी ऑयल गेर दें, या कोई सा भी ट्रॉली का तेल हो या वो गेर दें। पर याद रहे आप इसमें कभी भी ग्रीस ना करें, ये चीज़ आपको खास ध्यान रखना है। इसमें आपको ग्रीस नहीं करना, ग्रीस से ख़राब हो जाता है। तो मेरे पास यहाँ काला तेल रखा हुआ था, मतलब बाइक में से निकला था फूका हुआ, तो मैंने वो रख रखा था, तो मैं उसको ही इसमें यूँ घेर दिया है। और जो इसका स्प्रिंग रोलर था इसको हमने रखा, और ये जो हमारी कैप थी हमने रखा, और ये हमारी 4 रिपट हैं, ये भी आपको मिल जाएगी। ये 1 रुपये की 10 मिली मुझे ये मिल जाती है। और ये जो मेरा आप देख पा रहे हैं इसके अंदर जो बुश डाला है, ये मुझे 8 रुपये का एक पड़ा है होलसेल पे, पर वैसे 10 रुपये का एक मिल जाता है आपको। हो सके आप दोनों चेंज कर दो आगे पीछे के, वरना जो ख़राब है आप वही चेंज करो। बेवजह पैसे अपना व्यर्थ ना करो, ना कस्टमर के व्यर्थ करो। इसमें आपको 8 बोले 8 से मतलब अब 8 चलो 2 रुपये की मैंने रिपट मान ली और 8 रुपये की है, तो 10 रुपये खर्चा हुआ। तो बस अब रिपट को वहीं होल पे रख के ऊपर से इस तरह से झंड पीट दीजिए, इसकी झंड बोलते हैं इसको, और इसको हथौड़ी से इस तरह से कर सकते हो। आप चारों को सेम टू सेम ऐसे ही करना है, पहले एक को, फिर दूसरे को, फिर तीसरे को, फिर चौथे को, इस तरह से रख के हथौड़े नीचे सपोर्ट बना के इस तरह से। या अगर होल ना मिले तो होल को बारीक पिचकस से आप मिला लो, और जब नीचे से रिपट रखिए ऊपर से उस पर चोट मारते रहिए किनारी पे से, तो वो वहीं ऊपर आके फैल जाएगी, और इसकी जो कटोरी है इसकी पकड़ बना लेगी, तो ये बिल्कुल सेट हो जाएगी इस तरह से। जैसे मैं कर रहा हूँ सेम आपको भी ऐसे ही करना है, बिल्कुल ऐसे ही। ठीक है दोस्तों, दो एक लग चुकी हैं इसमें, तीसरी को भी लगाते हैं। मतलब 1 बाय 1 हमें चारों को बिल्कुल ऐसे ही लगाना है। ठीक है दोस्तों, अब ज़्यादातर किट मोटर कूलर पंखे बहुत ज़्यादा रिपेयर होने आ रहे हैं, तो मैं उनकी वीडियो रेगुलर डालता रहूँगा। फिर भी जो जो चीज़ें मेरे पास सब डालूँगा, आपको पूरा नॉलेज सिखा के जाऊँगा बहुत अच्छे से। तो इसको भी हम ऐसे ही कर लेते हैं। तो दोस्तों ये अब हमने इधर वाला भी कर दिया, इसमें एक आधा और रह रहा है, उसको भी बहुत अच्छे से याद रहे। आपको पूरी बेहतरीन तरीके से काम करना है इसमें, मतलब बढ़िया तरीके से काम करना है। चारों को आपको बिल्कुल बढ़िया तरीके से लगा देना है। तो अब मेरी ये लास्ट बची है, इसको लगा देता हूँ। कोई आपके मुड़ तोड़ जाए, देखिए इसमें 1-2 आपको मुड़ भी तोड़ भी सकती है, आप तो उनको नया लगा देना, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये चारों कंप्लीट लग चुकी है और हमारा यहाँ बुश लग के रेडी हो चुका है। अब दोस्तों हम इसे अब यहीं पे पैक कर लेंगे किट को, क्योंकि पिछले वाला जो बैक साइड का था बुश वो हमारा ओके था। अब फ्रंट वाला हमारे जो उसमें चिकता बहुत ज़्यादा, मतलब उसमें वो घिस चुका था। तो अब हम इसमें ये कोयल डालेंगे, स्टम्पिंग साइज डालेंगे पीछे की तरफ, जो था मतलब सेम ऐसे ही जैसे हमने खोला था, इसको ऐसे ही पैक करेंगे। अब तो इसको हम दोस्तों यहाँ पे पैक कर लेते हैं। याद रहे जब आप पैक पीछे से करो तो आप होल मिला लेना, या आप इसमें एक पेच डाल के छोड़ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो मैं जिधर मैन लीड आ रही है उधर की तरफ से सभी वायर बाहर निकाल लेंगे। दोस्तों याद रहे मैन लीड ज़्यादा अंदर नहीं छोड़नी, जहाँ तक सिली हुई है वहाँ तक आपको लिकाड़ना ही लिकाड़ना है, क्योंकि वरना गर्म होकर आपकी मैन लीड पिघल के जल जाएगी। तो दोस्तों मैंने स्लीव तक ये बाहर निकाल दिया है, और पीछे से इस तरह से हाथ मार दिया है थोड़ा सा, जिससे कि हमारा ये बिल्कुल अच्छे से आ जाए। तो ये हमने इसमें रूटर लगाया। दोस्तों मैं देख रहा हूँ यहाँ पे रूटर जो है स्टम्पिंग में थोड़ा सा अंदर की तरफ जा रहा है, मतलब उसमें पूरा साइज फिक्स नहीं आ रहा। तो करना क्या है, 1-2 छल्ला आप पीछे की तरफ लगा दो, तो इस तरह से यहाँ पे आना चाहिए। तो ये पीछे की तरफ लगा दे, थोड़ा सा उठा रहना चाहिए, मतलब अंदर से। मतलब कहने मतलब ये है कि रोटर और स्टम्प में बिल्कुल बराबर साइज रहना चाहिए, ना वो ऊपर हो ना नीचे हो। तो अब ये बिल्कुल बराबर है, उससे क्या होगा, आपका पंखा भी जल्दी नहीं फूकेगा और आपका चलेगा भी काफ़ी अच्छा, लोड भी अच्छा लेगा। ठीक है, तो ये चीज़ हमारी हो गई क्लियर। और हम इसको लगा लेते हैं, और इसमें एक आगे से पेच डाल के इसको कर देते हैं, होल मिला लेंगे। इसमें थोड़ा सा टाइम लग सकता है आपको सेटिंग करने में, तो मैं आपका टाइम वेस्ट नहीं करूँगा। मैं इसको होल मिला लेता हूँ, घुमा फिरा के जैसे भी करना है, बस मतलब हो पेच आमने सामने लाना है, कहने मतलब ये है। तो मैं इसको दोस्तों यहाँ पे कर लेता हूँ, मैं फिर आपको दिखा दूँगा। दोस्तों देख लीजिए मैंने पेच आमने सामने ले आया है, और इसका जो है नटिया हमको कस लेते हैं, जो हमारा इसका नट था वो हमने कस लिया बोल्ट में। तो ऐसे ही आपको फ़िलहाल 2 पेच हैं यहाँ पे, इसके दोनों ही लगा लूँगा मैं, और मैं फिर आपको इसको चला के दिखाऊँगा।
दोस्तों मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ, इसमें लास्ट हमारा जो कंडेंसर लगता है वो 2.5 का लगता है, इससे ज़्यादा आप ना लगाएं इसमें, वरना आपकी इसकी जल्दी लाइफ बेकार हो जाएगी और ये जल्दी ख़राब हो जाएगी। स्पीड तो देगी पर आपका उसमें नुकसान है। 2.5 तक का लास्ट लगाएं आप इसमें, ठीक है दोस्तों। अब हम दोस्तों ये अच्छे से कसना है, याद रहे जब आप ये पेच कसो चारों को अच्छे से कसना है। कसने के बाद सापट में चारों तरफ से आप हल्का हल्का सा पेचकस मार दें, आप प्लास मार दें, हल्की हल्की सी हथौड़ी मार दें, उससे क्या होगा अपने आप ही ढीली हो जाएगी सापट इसकी। तो इसमें देखिए हमें कोई नज़र नहीं आ रहा, चिक बिल्कुल बेस्ट है, बढ़िया है। अब इसके कनेक्शन कर लेते हैं। इसमें 4 वायर लिख रहे हैं, 2 रनिंग के 2 स्टार्टिंग के। इसमें करना क्या है, 2 रनिंग, एक रनिंग का एक स्टार्टिंग का एक जगह मिला देना, उसमें मैन लगाना है, और जो हमारा स्टार्टिंग है वो उसमें एक मैन, और जो हमारा रनिंग है उसमें वो कैपिस्टर के साथ, ये हमें कनेक्शन करने हैं इसके। ये हमने इसके कनेक्शन कर दिए हैं दोस्तों, जैसे मैंने बताए। और अब हम इसको यहाँ पे चेक करेंगे दोस्तों। मैं इसको सीरीज़ बोर्ड में ही चेक करता हूँ पहले, अगर सीरीज़ बोर्ड में रन कर गई तो अच्छा है। तो दोस्तों कितनी अच्छे से चल रही है, मुझे भी इसकी आवाज़ नहीं आ रही, बहुत ही मामूली सी आवाज़ आ रही है जैसे चलने की होती है। तो दोस्तों बहुत बेहतरीन चल रही है, हमारा काम हो चुका है। तो सिर्फ हमने 10 रुपये खर्चे में ठीक कर दिया। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।